नाशिक जिल्ह्यात काँग्रेस पक्षात अंतर्गत वाद चिळताना दिसून आला असून काँग्रेस अल्पसंख्याक का जिल्हाध्यक्ष हनीफ बशीर यांनी खासदार शोभाबाच यांच्यावर विक्रीचे गंभीर आरोप केले आहेत धनवान लोकांच्या घरी जाऊन उमेदवारीचे तिकीट देण्यात आल्याचा दावा त्यांनी केला आहे आणि बशीर यांनी सांगितलं की मी गेल्या तीस वर्षापासून काँग्रेस पक्षासाठी काम करत आहे पक्ष वाढीसाठी आंदोलन केले संघटना मजबूत केली मात्र योग्य वेळी आम्हाला डावलं जात आहे धनवानो केस लिजा खासदार शोभा आकाश छाजेड़ और, और शरद आयर ये चारों ने जाके धनवानों के वहां जाके भी फार्म दिए जबकि हम पूरे माइनॉरिटी के लोग रास्ता दिख रहे थे फार्म का के भी फार्म हमारे को देंगे लेकिन उनके घर पे जाके उन्होंने ए भी फार्म दिए पिछले तीस साल से मैं कांग्रेस पार्टी का, का काम कर रहा ये कांग्रेस पार्टी पिछले लोकसभा के अंदर विधानसभा के अंदर दोनों टाइम कांग्रेस को टिकट नहीं दिए जगह नहीं छुटी ये टाइम सबको पूरे कार्यकर्ता को, को सबको टिकट देने का काम था फिर भी उनसे हुआ नहीं और आज जो हमारी शोभा जो हमारी कांग्रेस की खासदार है जो माइनॉरिटी के वोट लेके आई उसको सब गरीब लोगों ने वोट दिए और कल मेरे को कि तेरे पास एक करोड़ रुपए है क्या तेरे पास एक करोड़ रुपए होंगे तो तू ए भी फार्म लेके जा नहीं तो हम धनवानों को देंगे जिसके पास एक करोड़ रुपए है उसको देंगे और मेरे सामने दूध बाजार के अंदर उन्होंने वो ए भी फार्म ले जाके बिका के आए और खास करके शोभा ताई और शरद आयर ये दोनों ने वहाँ ले जाके ए भी फार्म दिए मेरे सामने जबकि मैं तीस साल से कांग्रेस पार्टी का सच्चा शिपाई बनके काम करा पक्षासाठी दीर्घकाळ काम करूनही अन्याय झाल्याची भावना त्यांनी व्यक्त केली खासदार शोभा बच्चाव यांनी तिकीट विकल्याचंही त्यांनी म्हटलं आहे या आरोपांवर खासदार शोभा बच्चाव यांची प्रतिक्रिया अद्याप समोर आली नाही गुड्डू शेख दिशा न्यूज नाशिक